आज मैं आया हूँ फ्रिज चेक करने के लिए। सिंगल डोर का फ्रिज है। अभी लीकेज दिखाऊंगा और लीकेज कैसे चेक करते हैं। ये देखिए, ये लीकेज हो रखी है यहाँ से भी और ड्रायर से भी। ये देखिए, सर्फ का पानी डाला मैंने तो यहाँ से झाग निकल रहा है। ये देख सकते हो आप, यहाँ से झाग साफ साफ पता लग रहा है कि लीकेज है। 2 जगहों से लीकेज मुझे मिल गया है। चलिए इसको मैं फटाफट करता हूँ चेंज। फिल्टर को करूँगा चेंज और इसमें गैस दिखा दूँगा आपको। 600 नंबर का गैस है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ढक्कन लगा दिया बिल्कुल अच्छी तरीके से। इस साइड भी कर दिया, पिन वाल लगा दिया और फिल्टर मैंने न्यू लगा दिया। तो अभी चलिए मैं इसमें करना है गैस चार्जिंग। 600 नंबर का गैस है। अभी आपको दिखाता हूँ, चलिए। ये देखिए, गैस है 600 नंबर। 600 नंबर का गैस है हमारा। अभी इसे करना है हमें रिफ़िल। चलिए अभी करते हैं हम रिफ़िल।